स्वागत है आपको हमारे नए वीडियो में। ये फिर से वही लोकेशन, फिर से वही जगह, फिर से वही समय। गाइस, इसके पहले जो वीडियो आपने देखी है उसमें ऐसी क्या चीज़ थी कि हमें इतना परेशान कर रही है। गाइस सच्ची बताऊं तो मैं आज उसी लोकेशन में खड़ा हूँ। जी हाँ गाइस, उसी लोकेशन में खड़ा हूँ जिस लोकेशन में आपने वो चीज़ देखी थी जो एक सी नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाई पड़ी हमारे कार के ऊपर, और हमें वहाँ पे भी दिखाई दी जहाँ पे अब अगर मैं भी दिखाता हूँ, मैं लेके चलता हूँ आपको। ठीक है गाइस, तो ऐसी क्या चीज़ है जो कि दिखने में इतनी मतलब शक्ल उसकी दिखी नहीं है, लेकिन हाँ वो दिखने में बहुत बेकार दिख रही है, क्योंकि हमने मतलब देखा उसको वीडियो में, क्योंकि वीडियो भी हमने 2 कैमरा लिए थे। एक कैमरा हमने लगाया था सेटअप कहीं और, ठीक है, और दूसरा की फ़ोन से आपको वो वाला नहीं दिखाया क्योंकि वो कैमरा गिर गया था। मतलब लगाए थे तो कैमरा मतलब वहाँ से नीचे गिर गया था, तो कैमरे से शूट नहीं हुआ, लेकिन हमने फ़ोन से जो शूट किया वो शूट किया। गाइज़ बता रहा हूँ ना, इतना डर गया था कि क्या ही बोलूँ। तो आज हम लोग फिर से उसी लोकेशन पर आ गए, मनोज भाई, मैं। तो मनोज भाई काम करते हैं, आप ना चारों तरफ पहले दिखा दो कि कैसा क्या है इस लोकेशन पे। ठीक है गाइस, तो आप लोग भी देख सकते हो पूरा सुनसान है। ठीक है, पूरा सुनसान गाइस। बच्चे की आवाज़ आ रही है, ध्यान से सुनो। देखो बच्चे की आवाज़ आ रही है, लेकिन हम लोग जो उधर देखे थे भाई, वो तो मतलब ऐसा कोई बड़ा चीज़ दिख रहा था, पर ये बच्चे की रोने की आवाज़ कहाँ से आ रही है? यही तो मेरे को लग रहा है। ये वो बोर्ड है, एकदम झटके में मुड़ा है। भाई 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 जस्ट यहाँ पे ऐसा हुआ था, जस्ट यहाँ पे हुई, जस्ट मैं भी देख रहा था बस यहाँ पे। भाई एक काम करो, सीधे स्लो आओ। चलो भाई, चलो चलो चलो। कोई है वहाँ पे? देखो बच्चे से आवाज़ आ रही है। मैं तो कह रहा हूँ भाई, यहाँ पे जो कांड हुआ है ना, काफ़ी कांड हुआ है यहाँ पे, जो भी है मतलब यहाँ पे ज़्यादा हुआ है। बच्चे की आवाज़ तो बच्चे का आ रहा है, पर हम लोग जो देखे थे वो मतलब वो क्या मालूम क्या चीज़ था। हाइट में थोड़ा बड़ा था भाई। आज तो भाई सोच रहा, अगर वो क्या है उधर? बच्चे रोने की, देखो बच्चे से आवाज़ आ रही है रोने की। कोई है क्या? कौन है? भाई यार ऐसा लग रहा है कि आवाज़ यहीं से आ रही है। तो भाई अभी जस्ट ये पे मैं देखा तो हाँ यही था भाई, यहीं पे था वो, इस जगह पे था वो। हमें इस जगह पे समझ नहीं आ रहा है कि उस दिन हम लोग ने इतने बड़े इंसान को, ऐसा इंसान जैसा, मुझे तो भाई लग रहा है कि यहीं से आवाज़ आ रही है। यहीं से ना भाई, हाँ यहीं से हो, इसके लिए मैं कैमरा इधर ही करके रखा हूँ, मेरे को ऐसा लग थोड़ा रहा सा है। और आ गया हो। ठीक है, थोड़ा सा और आ गया। ओके। भाई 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 जस्ट अभी उधर पर बैठा था भाई, जस्ट भाई यही बात कर, यही यही। अरे बोलो सर क्या हुआ? कौन है उधर? कोई है क्या? भाई जस्ट अभी यही पे बैठा था बस, जस्ट यही पे, जैसे मैंने मुंडी यहाँ पे किया ना गाइस, मैं बता रहा हूँ यहीं पे जस्ट अभी बैठा था, यहीं पे जस्ट था अभी। जैसे मैंने मुंडी मनोज भाई वहाँ पे कैमरा किए, तैसे अब यहाँ पे देखा। बोलो भाई जरा ध्यान से वहाँ पे देखो, एक सेकंड, वहाँ को दिख रहेगा।
बहुत बारीकी से, कैमरे में नहीं दिख रहा होगा। आगे चलते क्या भाई? जाने की जगह नहीं, मेन दिक्कत क्या है, इतना ये पहाड़ जैसा है थोड़ा सा ना, इसकी वजह से दिक्कत हो रहा है। जगह नहीं मतलब ये क्या बोल रहे हैं? ये क्या है? नहीं भाई, ज़्यादा नज़दीक नहीं जाते हम लोग, ज़्यादा नज़दीक नहीं जाते हम लोग, क्योंकि कुछ तो कांड है इधर पे। अरे भाई मेरे को लग रहा है ना गाइस, यहाँ पे ना एक बार डे में आना पड़ेगा। भाई डैम में आके एक बार चेक करना पड़ेगा भाई, यहाँ पे क्या है। गाइस मेरे को उस दिन इतना बड़ा चीज़ दिखा और आज बच्चे की आवाज़ आ रही है रोने की। मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार इस जगह पे है क्या। काम करते बोले, क्या बोलते, चलते भाई, क्योंकि अभी यहाँ पे वो मतलब बच्चे की भी आवाज़ आ रही है, और हम लोग जो देखे थे वो तो खतरनाक था उस दिन का। अभी टाइम हो रहा है, 2:30 बज रहे हैं, तो इधर से आवाज़ आया खट कर की ना। काम करते मनोज भाई, चलते। ठीक है, बहुत कुछ हो रहा है यहाँ पे हमारे साथ। ठीक है, जो भी है चला जाओ। चलते भाई, चलो, गुड नाइट दोस्तों, टाटा बाय बाय।